आती हुई अमृत भारत एक्सप्रेस आ चुकी है प्लेटफॉर्म नंबर 1 के राजेंद्र नगर टर्मिनल रेलवे स्टेशन के। क्या ब्यूटीफुल नज़ारा लग रहा है, ओए होए होए, दुल्हन की तरह सजा दिया गया भाई लोकोमोटिव को। आज इसका उद्घाटन है, उद्घाटन स्पेशल चलेगी आज अमृत भारत एक्सप्रेस। ये देखो ब्यूटीफुल भाई साहब, क्या नज़ारा लग रहा है अमृत भारत एक्सप्रेस का। गजब गजब बलून वगैरह लगा दिया गया, ये देखो क्या बात है। जय हिंद, जय हिंद सर। ये देखो, ओहो हो।